बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या हुआ तुम्हारा दरख्त गिर गया ये वाला? तो भाई वो दरख्त गिर गया। फिश का पहला व्लॉग हम बना रहे हैं, उम्मीद करते हैं कि आप लोग को बहुत अच्छा लगेगा। ज़बरदस्त बारिश हो रही है। ओए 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 ओए। अच्छा बन गया थोड़ा ना। मजा आ रहा है? मेरा नाम मालिर है। हाँ मेरा, आपका? मुकेश। अली। आरिफ खान। बशीर। आपका? हुमैमा। चलें, ज़बरदस्त। क्या नाम है? आर्ट पाकिस्तान। ARCH पाकिस्तान। डड्डू आइलैंड नाम रखा है इसका। यस, इसका नाम डड्डू आइलैंड है। रात में यहाँ पे बहुत मेंढक हो जाते हैं जब बारिश होती है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? कैसा लग रहा है? यहाँ से दो। हवा बहुत तेज है। ओहो हो। चल। ओए यहाँ से इसके व्यूज आ रहे हैं ना। हाँ? खुद ही पंखे घूम रहे हैं ना। स्लिप होकर नीचे ना गिरेंगे। आ रहे हैं। हाँ, और हारिस का चिट्टा दूर से हाईलाइट हो रहा था, दूर से सब देखें। हाइट का इतना खूबसूरत चिट्टा नज़र आ रहा है माशाल्लाह। अच्छी आ रही है देखो। भरे हुए बहुत हैं। जबरदस्त। ये लगे हुए ओहो फूल लगे हैं, जुड़वा ये फूल लगे हुए हैं इतने सारे। एक बड़ा ये जबरदस्त। पता नहीं क्या निकलता है ना। हाँ होता है। ठीक है अरे मज़ा आ गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओए बूंदें गिर रही हैं और दोबारा ज़बरदस्त बारिश होने जा रही है। हारिस आके सफाई कर रहे हैं, देख लो भाई हारिस। बारिश हो जाएगी। बादलों को हिला रहे हैं हम, बारिश हो जाएगी इंशाल्लाह। हाँ नाश्ता इधर ही भर करेंगे अम्मी, अब यहाँ पे नाश्ता नहीं हो पाएगा भाई। बस सही है, शुरू होने वाली है और जैसे कि शुरू हो गई, ड्रिजलिंग हो रही है। यह हारिस का फेवरेट चड्डा आला दूर से ही नज़र आता है। हारिस फुल तैयारी करके बैठे हुए हैं। आ जाओ भाई, अम्मी बुला रही हैं। ब्रेड है ऑमलेट। यहाँ से व्यू चेक हो रहा है और
देखिए मेहमान आए हुए हैं बेचारे। कैसा रहा भाई? थक गया। मज़ा आ गया। हम जा रहे हैं जनाब। उम्मीद करते हैं ये सब चीज़ें अच्छी रहेंगी इंशाल्लाह, और बहुत मज़ा आएगा। ठीक है ना भाई? चलिए एंजॉय करें। मर्सिडीज़ आ रही है पीछे से। जाने दो आगे। चलो भाई, रिकॉर्ड में आ गया। खानी है रोटी? निकालें? ये रही। निकालो तुम तोड़ दो। दो। सी जी, बैक टू होम। घर आ रहे हैं बस। वापिस। ओके। ये मूवी अच्छी बनी है। बंदा कितनी अच्छी बनी है, सब चीज़ें ज़बरदस्त। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है भाई? उम्मीद करता हूँ कि आज हमने वीडियो बनाई है, खूब बारिश में नहाए और बहुत मेहनत के साथ हमने ये वीडियो बनाई, और मैं बहुत उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को बहुत अच्छी लगी होगी। हारिस और मैं आज काफ़ी दिनों बाद काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से नहाए और सब कुछ करके, और बच्चे देख रहे हैं पीछे साइकिलिंग भी कर रहे हैं, हंस रहे हैं, कह रहे हैं पता नहीं क्या कर रहे हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। ठीक है जी, थैंक यू।